तो देखो दोस्तों, मैं ला के देने के बाद में मुझे खिड़की से आके आवाज़ देती है। ये हमारे घर की मेड है, ये तो फिलिपिनी है। तो आके मुझे चिकन भी दे देती है और ये बोनलेस चिकन भी दे देती है। देखिए फिर बाद में कुछ कहते रहती है धूप में, ऐसा कुछ ला के दो, कुछ कहती रहती है इशारों में, मुझे पता नहीं चलता। मैं बोला मैडम को बता दे जाके, मैडम को बोलेगी तो मैडम मुझे फ़ोन करेगी तो मैं लेके आता हूँ, क्योंकि मुझे परमिशन नहीं है। कुछ भी वो लोग बोलेंगे तो मुझे लेके आना परमिशन नहीं है। जब तक मैडम नहीं बता देते तब तक मैं लेके नहीं आ सकता। हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब